हाजी मोहम्मद जाफीर सिद्दीकी मनपा उर्दू शाळा क्रमांक नऊ खदान अकोला येथे वार्षिक संमेलन मेळावा संपन्न मोहम्मद रफीक सिद्दीकी अकोला महानगर अध्यक्ष शरदचंद्र पवार गट आणि अकोला माजी उपमहापौर यांच्या उपक्रम निमित्तानं चार मार्च दोन हजार चोवीस रोजी शहरातील खदान संकुलातील हाजी मोहम्मद जफर सिद्दीकी महानगरपालिका उर्दू शाळा क्रमांक नऊ मध्ये वार्षिक मेळावा आयोजित करण्यात आला होता दरवर्षीप्रमाणे यावर्षी देखील शाळेचे मुख्याध्यापक शिक्षक यांच्या वतीने वार्षिक संमेलन आयोजित केलं होतं यावेळी शाळा व्यवस्थापन समिती कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी माजी उपमहापौर रफिक सिद्दीकी होते उद्घाटक म्हणून धनंजय सायरे ठाणेदार खदान पोलीस स्टेशन अकोला यांच्या हस्ते करण्यात आलं होतं यावेळी प्रमुख पाहुणे म्हणून आशिष पांडे गुड्डू पठाण मेहबूब चौधरी फिरोज खान रियाशुद्दीन पहलवान उपस्थित होते तसेच अलीम कॉन्ट्रॅक्टर शेख नाजीम प्रेस रिपोर्टर शहीद इकबाल शेख अनिस आरिफ खान मन्नान सिद्दीकी मुजीब भाई मुजाहिद पठान सतीश सरपाते वसीम कॉन्ट्रॅक्टर युनिस कॉन्ट्रॅक्टर नजीर कॉन्ट्रॅक्टर जावेद कॉन्ट्रॅक्टर अली मोहम्मद कादर खान अमिर बिल्डर सोनू अन्ना सोनू येसार के शाखिर खान समीर शाहरुख भाई शेख अरबाज शादाब खान आलोक साहेब फरदीन खान सलमान खान अबित तवर मोहसिन साजिद मोहम्मद साजिद मोहम्मद सज्जू सोनू तनवर फारुख शेख मम्मू भाई इत्यादी पदाधिकारी यावेळी उपस्थित होते अकोला प्रतिनिधी गुलाम मोहसिन आपको तो बच्चों के लिए कई सारी तकलीफें हुई शायद में खाना भी जाके बनाना पड़े तो ये आपकी जो प्रोगानी है माशा नहीं जाएगी और असल तो यही है कि हमको तो आने वाले नस्लों को सुधारना है एक बेहतरीन एक भी के रास्ते पे चलाना है और बनाना है ताकि उसको एहसास हो कि हमारे लिए किस तरह आपने देखा है, है गाँव में कि पिछले हालात हमारे कैसे थे आज अल्लाह का एहसान है कि माँ बाप को बच्चों की फिक्र है बच्चों को भी माँ बाप की फिक्र है अच्छी खासी तालीम कर रहे हैं बहुत बढ़िया बच्चों में तब्दीली आ रही है हमारी खबान के लिए मैं मुबारकबाद दूंगा हमारे टीचर अजाम को तो माशाल्लाह अपना पूरा अपने बच्चों को अपनी फैमिली को छोड़ के ये स्टाफ जो है हमारे बच्चों के ख्याल देता है मदद करता है इसके लिए हम सब दुआ करेंगे आज हमारे बीच जिनका सरकार हुआ सही दिखभाल जो आपके एक धारणी मुसलमान समाज में बेहतरीन पत्रकार है हर मदद आप देखते होंगे कि सबसे पहला अगर किसी मुसलमान को या किसी और समाज को तकलीफ होती है तो सबसे फास्ट न्यूज जो आती है वो सही दिखाल के सही बात आपका सही शुक्रिया अदा करते हैं कि आप अल्लाह आपको और तरक्की दे और लोग मुसीबत दूर करें अभी इसके बाद सिर्फ फुजानी चलने वाले हैं मैं गाँव हमारी बहनों से कि आपका से ज़्यादा आपका हम दिख रहा है कि आप काफ़ी समय बच्चों के लिए देते हैं सुबह उठ तो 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 के बच्चों को देखे आते हैं बैठते हैं टीचर से मिलते हैं माशाला आपकी मेहनत अल्लाह कामयाब करेगा मेरी कहा है कि ये बच्चों को आगे भी इस तरह हैं आपने तो देखा होगा कि सबसे ज़्यादा पढ़ लिख के आया सबसे तो जो बच्चे हैं वो अपने माँ की मेहनत से बनते हैं कोई तो पैसों की जरूरत नहीं है कि पैसे वाले के बच्चे पढ़े लिखे भी पढ़ेंगे बड़े अधिकारी बनेंगे नहीं मेहनत करने वालों के बच्चे ज्यादा बनते हैं इसलिए बनते हैं कि हमको एहसास होता है उनको लगता है कि मेरे माँ ने कितनी मुसीबत से मुझे पाला है और किस रास्ते से कहीं भूखा तो है। तो मैं चाहूँगा कि ये मेहनत आप लोग और आकर्षक करें और हमारे बच्चों को भी दुनिया के रास्ते से चलाएँ असल रास्ता तो दिन का है दुनिया तो अल्लाह ऑटोमेटिक बनाए देगा तो ये चीज़ करेंगे इतना कहूँगा आप लोगों को हमारे साथ जीता इसलिए तमाम चीज़ें का और हाईवे मेहमान का शुक्रिया अदा करता को हूँ इतना कहूँगा क्या आमच्या विदर्भ टाईम्स युट्यूब चॅनेलला सबस्क्राईब करा आणि बेल ऐकॉनला क्लिक करा आणि रहा सोबत अपडेट